जी अस्सलाम वालेकुम, जावेद बात कर रहा हूँ। यूट्यूब चैनल है मेरा। ये होंडा सिटी है 2020 मॉडल की। इसके ब्रेक में मसला आ रहा है। ब्रेक जो है ना इसकी कम पकड़ कर रही है। अभी हम ब्रेक सर्विस करेंगे और चेक करेंगे क्या मसला है गाड़ी में, फिर आपसे शेयर करेंगे। मेरा चैनल अच्छा लगे सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करना। मूवी ज़रूर पूरी देखना मेरी। इंशाल्लाह अभी हम खोलते हैं, आपको बताते हैं फिर आपसे। ये इसके ब्रेक पैड है, ये देखें बिल्कुल एंड हो गया इनका। पूरे ब्रेक पैड सब में पीछे वाले शूज़ भी खराब है पीछे वाले। 30% बचे हुए हैं, 60% खत्म हो गए। ये डिस्क से पॉलिश करा ली हमने इसकी। ये देखें आप, ड्रम भी जेन्युइन। ये जेन्युइन ब्रेक पैड आते ना वही डालेंगे। जी ब्रेक पैड लेके आए इसके। ये होंडा की ब्रेक पैड है जेन्युइन। आप देख रहे हैं ये सब सेटिंग इसके साथ होती है बिल्कुल। और ये ब्रेक पैड है। ये इसके ब्रेक लगा रहे हैं जेन्युइन।
ये इसके ब्रेक पैड लगा रहे हैं और क्लिपर लगाएंगे। ये अभी क्लिपर लगा के पिस्टन थोड़ा पीछे करेंगे, फिर अगला ब्रेक पैड लगाएंगे। ये चेकिंग कर रहे हैं ब्रेक वगैरह की, और इसकी बाकी चेक करके गाड़ी वाले को गाड़ी दे देंगे। बिल्कुल सफर होगी गाड़ी जी। ब्रेक इसकी तैयार हो गई गाड़ी, बिल्कुल ब्रेक ओके हो गई है। अभी चेक कर रहे हैं, हम ट्राई मार रहे हैं। ब्रेक माशाल्लाह सेट होगी बिल्कुल, पैडल भी ऊपर है और गाड़ी ब्रेक पकड़ भी अच्छी है।